हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल धीरेन्द्र ऋषि में। फिर से मैं आपके लिए एक नई वीडियो लेकर के आया हूँ जो क्रिएचर ऑब्जर्व मतलब कि जो एनिमल और जितने सारे थिंग्स होते हैं उसके साउंड के बारे में है। ठीक है, तो मैंने एक वीडियो और पहले ऑलरेडी बना चुका हूँ, तो उसमें भी मैंने 10 लगभग कंप्लीट कराए हैं। तो आप लोग जो है उसको देख लीजिएगा और उसके बाद फिर ये वीडियो बना दें, ताकि इसमें हम सोचे कि पूरा कंप्लीट ही करा दें जितने सारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं। और अब कुछ छूटे तो हो सकते हैं, अगर आप लोग कमेंट पूछेंगे तो जो अगर होगा तो फिर बना देंगे। ठीक है, तो 2-3 जो भी पार्ट लगे तो सोचे कि पूरा कंप्लीट ही करा देंगे, ताकि आप लोग को किसी भी तरह का परेशानी नहीं हो। और ये सारे एग्जाम में भी कभी कभार पूछ दिया जाता है। साथ साथ में सबसे पहले अपना रेपुटेशन को बचाने के लिए, कि बच्चा तो खास करके पूछ देता है, क्योंकि उस सबके 1, 2, 3 स्टैंडर्ड इस सब में आते हैं, तो उस सबको बच्चों को ये सब बताया जाता है। ठीक है, और अगर आप भूल जाते हैं तो आप फिर आपको फिर बेइज्जती वो करा देंगे। तुरंत पेरेंट्स के सामने बोलेंगे, मेरे चाचू या तो जो भी भैया जो भी लगेंगे, आप बोलेंगे ये तो नहीं जानते हैं इस चीज को। तो इसलिए आप लोग एक बार वीडियो को देख लीजिए, पहले से याद होगा, एक बार वीडियो देखेगा याद हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। हम लोग आपको सिर्फ रीजन का आते हैं कि क्या क्या वर्ड होते हैं। तो ये पहला है कैट। कैट में बिल्ली होती है, तो आप लोग जानते हैं कैट का म्याऊ होता है, म्याऊ म्याऊ जो करता है कैट का म्याऊ। ठीक है, नेक्स्ट है 12 नंबर में चैन। चैन जानते हैं, चैन का क्लैंक, जितने से चैन होते जो पहनता है वो मान लो उसका क्लैंक। वो सब क्लाउड, मेघ जिसको बोलते हैं, बादल जिसको बोलते हैं, उसका थंडर जो गरजते हैं ना, तो उसको थंडर बोलते हैं। ठीक है, 14 में है क्वाइन। क्वाइन का हो जाएगा जिंगल। क्वाइन को जैसे उछालिएगा इस तरह से करके दिखेगा, उसका झंझनाहट जैसा आवाज होता है, इसका हो जाएगा जिंगल, उसको बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद कौ। कौ मतलब होते हैं क्या, गाय। ठीक है, उसको लो, वो जो मतलब कि गौ का जो आवाज होता है, तो सब बोल तो नहीं पाएंगे, तो इसका लो होता है। और क्रिकेट, क्रिकेट बैट बॉल खेलने वाला वो क्रिकेट उसको नहीं बोलते हैं। क्रिकेट में इसका होता है झिंगुर, जो एक तरह का इंसेक्ट कीड़े मकोड़े होते हैं। तो क्रिकेट, तो उसका हो जाएगा चिप। उसका ची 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 ऐसे करके आवाज होता है, तो चिप हो जाएगा। उसका आता है क्रॉ। क्रॉ में कौवा। तो काव, काव जानते, काव मतलब ये, इसका मतलब कि गाय नहीं होगा, काव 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 आवाज होता है, वो हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है मेरा 18 नंबर में है डॉग। डॉग मीन्स कुत्ता, तो इसका हो जाएगा बाघ, मतलब भौंकना, भाव भाव जो करता है। अब हो जाएगा ये डोर। डोर में दरवाजा, जैसे इधर से इधर करते तो उसको आवाज होता है जिस तरह का, उसको बोलते हैं बैंग हम लोग। ठीक है, अब नेक्स्ट है 20 नंबर में डब। डब वो शैम्पू एक तरह का मिलता है, वो डब नहीं समझिएगा आप लोग। डब नहीं होता क्या, कबूतर। ठीक है, तो डब नहीं कबूतर, इसका हो जाएगा कू। कू कू कबूतर को इस तरह करता है, तो ये कू कू ये हो जाएगा क्या, डब का। ठीक है, तो मात्र इतने सब 10 था, और भी है पार्ट, थोड़ा थोड़ा इसलिए बताते हैं ताकि एक वीडियो देखे। अगर जैसे हम 20 से 25 मिनट का अगर वीडियो बनाएंगे तो फिर प्रॉब्लम क्या होगा कि देखें, फिर देखते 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 नींद आने लगा, या तो फिर बोरिंग, फिर उसको स्किप कर दिए, या तो फिर उसको बंद करके छोड़ दिया। और छोड़ दिए तो फिर हो सके आपको याद न रहे कि फिर से उस वीडियो को देखना है, तो फिर क्या आप लोग कीजिएगा, छूट गया तो छूट गया फिर। तो इसीलिए थोड़ा सा ही, कम से कम 6 मिनट 10 मिनट का जो भी रहेगा, तो आप लोग उसको देखिएगा। कम से कम 5-6 मिनट तो ऐसे ही वीडियो को, किसी भी शॉर्ट स्टोरी को भी देखने में चला जाता है, तो तुरंत देख लीजिएगा, तो थोड़ा सा तो रिवीजन हो जाएगा, कुछ तो हम आपका हेल्प कर पाएंगे। ठीक है, तो इसी तरह से थोड़ा थोड़ा हेल्प करेंगे, और बूंद बूंद से ही घड़ा भरता है, ये आप लोग जानते हैं। तो फिर से मिलते हैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। सिर्फ आप लोग से मेरा एक और गुजारिश है, मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, आप लोग से मेरा निवेदन है, और मेरे चैनल को लाइक भी कीजिए। जय हिंद जय भारत।